हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल। फ्रेंड्स, आज हम आप लोगों को दिखाएंगे एक अल्फा BS6 का नया प्रॉब्लम। क्योंकि इस गाड़ी का देखिए गियर बॉक्स को चेक कर रहे हो, देखिए इसका गियर में प्रॉब्लम आ रहा है। ठीक है, क्योंकि इस गाड़ी का प्रॉब्लम है सेकेंड गियर एंड थर्ड गियर नहीं ले रहा है। एंड इसका और भी एक प्रॉब्लम है, जब इंजन को स्टार्ट कर रहा हूँ तो इंजन गियर बॉक्स में खट करके आवाज़ होकर इंजन ऑटोमेटिकली ऑफ हो जा रहा है। ठीक है, तो इसलिए मुझे डाउट हुआ कि इसका गियर बॉक्स के जो पेनियन है, काउंटर सैफ्ट और ले सैफ्ट, मतलब काउंटर सैफ्ट और जो मेन सैफ्ट है उसका जो बियरिंग है वही सॉरी उसका जो पेनियन है वो अगर मतलब टूटा हुआ है तो उसका टूटने के वजह से जाम होके फ्लाईव्हील को घूमने नहीं देता है। ठीक है, इसके कारण ही ऑटोमेटिक इंजन स्टार्ट ऑफ हो जाता है। ठीक है, तो इसलिए इसका गियर चेक कर रहा हूँ तो मुझे फाइंड हुआ है कि एक गियर टूटा हुआ है। और जब मैं गियर ऑयल चेंज कर रहा था तो टूटा फूटा कुछ निकला। ठीक है, मतलब गियर ऑयल से निकला, तो इसलिए मैं इसको कैमरा से चेक कर रहा हूँ कि गियर टूटा हुआ कि नहीं। तो मुझे देख लिया मैं कि इसका जो मेन कैप है इसका गियर टूटा हुआ है। ठीक है, तो पूरा गियर बॉक्स को मैं उतर दिया। तो अभी इसको डिसमेंटल करेंगे और इसका फॉल्ट क्या क्या है, इसका क्या क्या ख़राब हुआ है वो आपको एक एक करके दिखाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और बहुत कुछ नया आइडिया मिलेगा एंड इसका प्रॉब्लम वो भी पता चलेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं तो पूरा डिसमेंटल कर दिया हूँ। इसका देखिए मेन हाउसिंग में कुछ प्रॉब्लम नहीं हुआ है, फटा कुछ भी नहीं है। ठीक है, कुछ स्क्रैच बा कुछ भी नहीं है, डैमेज नहीं हुआ है। और इसका जो कवर है उसको भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके डी बॉक्स में प्रॉब्लम आया है। डी बॉक्स में देखिए प्ले आ गया है, ध्यान से देखिए। ऐसा कोई नहीं बताएगा, मैं बता दे रहा हूँ। अब वीडियो चेक कर लीजिए, यूट्यूब में सर्च करके देख लीजिएगा, ऐसे कोई नहीं बताएगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर देखिए प्ले आ गया है, तो इस प्ले के वजह से भी गियर स्लिप हो सकता है। ध्यान से समझिए, इसका डी बॉक्स में जो लीवर है इसके प्ले अगर रहेगा, ज़्यादा प्ले रहेगा तो गियर जब देंगे तो स्लिप हो जा सकता है। ठीक है, तो इसको चेंज करना पड़ेगा, तो यहाँ पर चेंज होगा। तो देखिए और क्या क्या प्रॉब्लम है वो भी देखिए। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, वीडियो को मतलब यहाँ पर स्किप मत कर देना। तो देखिए इसका मेन सैफ्ट देखिए, इसका देखिए मेन सैफ्ट पूरा ठीक है, इसका कुछ दाग नहीं हुआ है, पूरा ओके है। इसका देखिए काउंटर सैफ्ट, मतलब इसका जो मंदिर पिनियन जो गणेश भाई लोग बोलते हैं, इसका जो काउंटर सैफ्ट उसमें देखिए टूटा हुआ है एक पिनियन। देखिए ध्यान से देखिए फ्रेंड्स, एक पिनियन के एक टीथ अगर टूटा हुआ है उससे कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा, खट खट करके आवाज़ हो सकता है, लेकिन इससे इंजन स्टार्ट ऑफ नहीं हो सकता है। इसको इंजन का फ्लाईव्हील को जाम नहीं कर सकता है। लेकिन अगर 2-3 पिनियन एक साथ टूट जाएगा तो काउंटर सैफ्ट और मेन सैफ्ट में जाम हो सकता है। जाम होने की वजह से, क्योंकि क्लच उससे मेस होता है, मतलब एक साथ रहता है, तो इसलिए क्या होता है फ्लाईव्हील घूम नहीं पाता है। ठीक है, तो मैं मेन सैफ्ट का सब कुछ इसका पिनियन जो होता है, जो गियर होता है, फर्स्ट गियर, सेकंड गियर, थर्ड गियर, फोर्थ गियर, फिफ्थ गियर, तो वो पूरा निकल लिया हुआ। देखिए इसका फर्स्ट गियर में चेक कर रहा हूँ, कोई टीथ नहीं टूटा हुआ है। ठीक है, और इसका फर्स्ट गियर पड़ रहा था, लेकिन सेकंड एंड थर्ड गियर नहीं पड़ रहा था। देखिए इसका सेकंड गियर में देखिए एक गियर नहीं, एक टीथ नहीं, तीनों टीथ टूटा हुआ है। इस तीनों टीथ के वजह से इसका इतना बड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। गियर नहीं पड़ रहा है फर्स्ट एंड सेकेंड, क्या हो रहा है इसके वजह से ही गियर में अटैक होकर, मतलब जाम होकर फ्लाईव्हील को घूमने नहीं दे रहा है। तो इसलिए इस इंजन ऑफ हो, मतलब ऑटोमेटिकली ऑफ हो जा रहा है। तो इसके माथा में ये चलेगा कि इंजन में कोई प्रॉब्लम हो क्या नहीं, तो इसके गियर बॉक्स में ही मेन प्रॉब्लम है। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स, इसका देखिए जो फोर्थ मतलब थर्ड गियर है उसमें भी कुछ प्रॉब्लम नहीं है। इसका देखिए फोर्थ गियर में इसका भी कुछ प्रॉब्लम नहीं है, टूटा सामान ये सब चल जाएगा। ठीक है, ये जो गियर का हालत है ये चल जाएगा, लेकिन सेकेंड गियर एकदम टूटा हुआ है, उसको प्रॉब्लम मतलब उसको एकदम ख़राब हो गया, उसको चेंज करना पड़ेगा। और इसका देखिए मेन सैफ्ट का जो बियरिंग है घूम नहीं रहा है, इसका वजह से ही जाम हो जा रहा है। और भी ये फ्री नहीं है, इसके वजह से भी जाम हो जा रहा है, तो इसको तो आगे चेंज करना पड़ेगा। ठीक है, इसका देखिए कितना फ्री है, देखिए कितना फ्री है। ठीक है, तो ऐसा ही वीडियो था, ऐसा छोटा सा इन्फॉर्मेशन। तो वीडियो अगर अच्छा हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना ना भूले। थैंक यू फॉर वॉचिंग।